एक बार का जिक्र है जब एक चालाक बंदर एक गाउन के पास रहता था। उसकी चालाकी और दिमाग के लिए गाउन वाले यूज पसंद करते थे। एक दिन उसने सुना कि गाउन में 2 घोड़े आए हैं जो कि अमीर आदमी के हैं। बंदर ने सोचा कि क्यों न इन घोड़ों से कुछ मौज मस्ती की जाए। उसने एक चांदनी रात में घोड़ों को दिखने का फैसला किया। वो पहले से तैयार था, वो बर्फ के टुकड़े लेकर। जब घोड़े सोए हुए थे, बंदर इन्हें बर्फ से ढक दिया और खुद अक्सर उनसे चिप गया। सुबह जब लोग आए, उन्होंने देखा कि उनके घोड़े बर्फ से ढके हुए हैं। बंदर हंस रहा था। आखिर में सबने उसकी चालाकी की तारीफ की और उसकी कहानी गांव में मशहूर हो गई।